कहानी का नाम है टाइपराइटर की आत्मा और राइटिंग क्रेडिट है वॉइस ऑफ टेल्स प्रतिलिपि राइटर। कहते हैं ना कि कुछ लोगों का मोह अपनी अजीज़ चीज़ों से मरने के बाद भी ख़त्म नहीं होता। तो कुछ ऐसी है हमारे श्यामलाल जी की कहानी। बात है उस समय की जब टाइपराइटर नया नया आया था और हमारे श्यामलाल जी को आदत थी कि जो कुछ भी नया आया वो बस उनको चाहिए ही होता था। और हो भी क्यों ना, वो अपनी रियासत के इकलौते राजकुमार जो थे, जो एक बार मन में आ गया वो उसे पूरा करके ही रहते थे। अब उन्होंने ज़िद पकड़ ली कि उनको टाइपराइटर ही चाहिए। जब उनकी रियासत के एक एडवाइज़र ने उनको सलाह दी, आप बेशक उसको ले सकते हैं लेकिन जब तक आप उसको चलाना नहीं सीख लेते तब तक आपका उसको ख़रीदने का कोई मतलब नहीं है। बस फिर क्या था, श्यामलाल जी ने रोज़ अपनी क्लास स्टार्ट कर दी और अगले 2 हफ्ते में ही टाइपराइटर सीख लिया। अब उन्होंने अपना खुद का भी टाइपराइटर मंगवा लिया। फिर क्या था, अपना एक स्टडी रूम में बैठे जो मन में आए लिखते और दूसरों को पकड़ पकड़ कर सुनाते। फिर क्या कविता और क्या कहानी, यूँ कह लो कि उनकी आत्मा हो चुका था वो टाइपराइटर। लेकिन एक दिन अचानक अपनी जीवन की आखिरी कहानी लिखते लिखते उसी टाइपराइटर पर उनकी मौत हो गई और वो कहानी वहीं उसी में अधूरी रह गई। उसके बाद उस हवेली को म्यूज़ियम बना दिया गया, लेकिन आज भी कहते हैं कि लोगों को उस टाइपराइटर पर टाइपिंग की आवाज़ ही वहाँ से आती है और रोज़ एक पन्ना भरा हुआ होता है और वहाँ के लोगों की जिम्मेदारी है कि रोज़ शाम को जाने से पहले वो पन्ना बदल कर जाए। और सबसे मज़े की बात तो यह है कि जो लोग भी इस कमरे में जाते हैं देखने के लिए, उनसे उनकी सारी लेटेस्ट चीज़ें वहीं बाहर जमा करवा ली जाती है, क्योंकि वहाँ के लोगों का मानना है कि अगर उन्होंने कोई नई चीज़ देख ली तो फिर वो उसी को अपने साथ ले जाएंगे। इस चीज़ को सिखाने के लिए ऐसा उन्होंने अपनी कहानी के हर पन्ने के अंत में लिखा था।